सो हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि एफएम व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड प्लेबैक आप कैसे ठीक कर सकते हैं। फ्रेंड तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आपको लाइक कर देना है, चैनल पर अगर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटा को प्रेस कर देना है ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूंगा आपको मोबाइल में नोटिफिकेशन मिल सके। और हाँ फ्रेंड, अभी तक हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किए हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम करना क्या फ्रेंड, आपको व्हाट्सएप को ओपन कर देना है। आप जैसे ही फ्रेंड व्हाट्सएप को ओपन करेंगे आपको मोबाइल में इतना इंटरफेस शो करेगा। तो फ्रेंड करना क्या है, आपको देख सकते हैं राइट साइड में आपको थ्री डॉट शो करेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपको सबसे थर्ड में आपको शो करेगा नोटिफिकेशन, ठीक है। तो नोटिफिकेशन में आपको क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन पर क्लिक करने में फिर यहाँ देख सकते हैं मेरा सब डिसेबल है, ठीक है। तो आपको इसको क्या करना है, इनेबल कर देना है, ठीक है। जितना भी आपको दिख रहा है डिसेबल में किया है इसको सबको आपको इनेबल कर देना है। चलिए मैं इसको इनेबल कर लेता हूँ। ये जो नीचे का दिख रहा है दो, इसको भी इनेबल कर देना है। और ये इनेबल होने के बाद आपको मोबाइल में अपना चेक करना नोटिफिकेशन साउंड। अगर आपका फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको फाइनली जो यहाँ से बैक आपको आ जाना है। और बैक करने के बाद अपने मोबाइल में सेटिंग का जो ऑप्शन है उसको क्लिक कर देना है। अपना सेटिंग आप जैसे आप खोलेंगे आपको मोबाइल में इतना इंटरफेस करना शो करेगा। तो आपको करना क्या है, देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन परमिशन शो कर रहा है मेरे मोबाइल में। हो सकता है आपका मोबाइल में एप्स या मोर एप्स या एप्लीकेशन नहीं शो करे, तो इसको अपना देख लेना, ठीक है। तो चलिए इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने में देख सकते हैं मेरा यहाँ ऐप मैनेजर ऑप्शन शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर ऐप मैनेजर मेरा शो कर रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपका जिस नोटिफिकेशन साउंड को करना है, जैसे मान के चलिए मेरा व्हाट्सअप का नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रहा है, तो इसके लिए करना क्या है, अपना व्हाट्सअप को ओपन कर देना है। आप व्हाट्सअप जैसे ओपन करेंगे आपको मोबाइल में इस तरह का इंटरफेस शो करेगा, ठीक है। तो आपको सबसे ये देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन जो ऑप्शन शो करें यहाँ पर, तो नोटिफिकेशन में क्लिक कर देना है। आप नोटिफिकेशन में क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पर अलाउ नोटिफिकेशन शो करे सबसे फर्स्ट में। इसको तो मेरा डिसेबल है तो इसको मैं इनेबल कर दूँगा। तो मेरा इनेबल हो गया। तो इस तरह से फ्रेंड आप कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आपको लाइक कर देना है, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तब तक मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।